हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। होप सो आप सभी अच्छे होंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्त फ्रेंड्स, हैप्पी न्यू ईयर, आप सभी को नया साल मुबारक हो। तो दोस्तों आप देख रहे हैं मैं सरसों के खेत में हूँ और वाकई में ये नेचर देखने के लिए हम लोगों को पहाड़ों पर जाना होता है या फिर ऐसी जगहों पर जहाँ पर नेचर दिख सके, क्योंकि मेट्रो सिटी में तो ये सब देखने को पॉसिबल ही नहीं है। रियली बता रही हूँ। तो मैं ऐसी जगह जाना चाह रही थी नए साल पर जहाँ पर मैं वाकई में अपने आप को बहुत फ्रीली महसूस करूँ और जहाँ पर वाक़ई में कोई टेंशन ना हो, स्ट्रेस ना हो। तो ये एक ऐसी ही जगह है थी जो मुझे जाना था, तो मैं वहाँ पहुँची हूँ। तो मेरा ये छोटा-सा मिनी ब्लॉग है। फुल ब्लॉग मेरे पेज पर और यूट्यूब पे अपलोड मैं कर दूँगी, तो आप सभी देखिएगा, मेरी वीडियोज़ को लाइक और शेयर करते रहिएगा फ्रेंड्स। तब तक के लिए चलते हैं, बाय बाय, टेक केयर, हैव अ नाइस डे, बाय बाय, लव यू ऑल माय फ्रेंड्स।